ये देखिए मैं इनको जो है छोटे छोटे टुकड़ों में जो है काट रहा हूँ। ये कटे हुए आम अब मैं ब्लेंडर में डाल रहा हूँ। पाउडर इसमें मिक्स कर रहा हूँ। तो ये मेरे पास आ गया वो पूरा पेस्ट। अच्छा, ये 4 घंटे फ्रीज़र में रखने के बाद मैंने ये बर्तन निकाला। अब आप देखें कि ये बाकायदा आइसक्रीम बन चुका है। अब आप देखें ना, ये सख्त नहीं है।